Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Blessed be your name. King of glory, we bless your name. King of glory, we bless your holy name. Bless your holy name. We bless your holy name. Bless your holy name. We bless your holy name. Lord God of Israel, we bless you. Lord God of Israel, we bless you, bless you, bless you, bless you. Lord God of Israel, we bless your name. Hallelujah. Praise you, Yahusha HaMashiach. Praise your name, Yahusha, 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 King of glory. Praise you, praise you. Praise you, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, Jesus of Nazareth. Blessed be your name, Jesus, Jesus, Jesus. Blessed be your name, hallelujah, we bless you, bless you. Praise you, hallelujah. Praise your name, praise your name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sabko jai Yeshu Masih ki. Hallelujah. I hope you all are doing well and growing in the love, in the fear of the Lord, and in the knowledge of the Lord. Hallelujah. Aiye hum prarthana kare. Thank you, Jesus. Gaiye mere saath. Pujte pujte, chumte chumte, khidmat mein teri gujre jeevan. Pujte pujte, chumte chumte, charno mein tere gujre har pal. Sajan hai mera Yesu Masiha, wo mar ke jiya hai, zinda khuda hai, mera khudavan, mera masiha, kitna bhala hai. Zinda khuda, dil bhi hai tera, jaan bhi ye teri, tu dil ruba hai. Zinda khuda, parastish ki mala tere liye hai, tere liye zinda masih, parastish ki mala ye tere liye hai, tere liye zinda मसीह, जीवन ये तेरा, सांसें हैं तेरी, तू शहनशाह है, जिंदा खुदा है. हालेलुया. लॉर्ड वी ब्लेस यू.
We praise you, Avinu Malachinu. We praise you, Avun Doashmayo. We praise you, Yahusha HaMashiach. We praise you, Hashem Adonai Yahuwah. Hashem Adonai Yahuwah Rafa. Hashem Adonai Yahuwah Yahireh. Hashem Adonai Yahuwah Shalom. Hashem Adonai Yahuwah Chodesh. Hashem Adonai Yahuwah Siddiqinu. Hashem Adonai Yahuwah Ra. Yahuwah Rofika. El Elohe Yisrael. We bless your name. We praise you. We praise you. Hallelujah. Tere mahima karte, tere naam ko jalal dete hain. Ruha ka kudush, you take charge of this broadcast. We plead the precious blood of Jesus. Barre ke khoon ko chhidak dete hain. Yeshu ke jalali naam mein. Amen. Hallelujah. Aaj ek chhota sa pegam aapko dena chahta hoon. बाइबल में एक स्त्री जिसका नाम है रहाब और बाइबल उसके बारे में कहती है रेहब द हार्लट, रहाब वेश्या। हालेलुया। रहाब ये जो वेश्या है इसके विषय में हम पढ़ते हैं जब हम यहोशू की पुस्तक में आते हैं, बुक ऑफ जाशुआ, यहोशू उसके दो बाब में। यहोशू का बैकड्रॉप है, यहोशू के बाद का जो बैकड्रॉप है वो है जजेस, जिसका सेलियंट फीचर क्या है, सिंस देयर वाज नो किंग इन इज़राइल सो एवरीबॉडी डिड एज देयर हार्ट लेट देम। तो यहां पे दो बाब यहोशू की कुछ आयतें आपके लिए पढ़ता हूं। यहोशू की किताब दूसरा चैप्टर दो अध्याय और उसके पहले वचन से, तब नून के बेटे यहोशुआ ने शिटीम से दो मर्दों को चुपके से जासूस के तौर पर भेजा और उनसे कहा, जाकर उस मुल्क को और यरीहो को देखो भालो। परमेश्वर कहां भेज रहा है इसराइलियों को? जेरिको, यरीहो। मैं आपको बताना चाहता हूं यरीहो के ऊपर बहुत सी आर्कियोलॉजिकल रिसर्च इसराइल में हुई। यरीहो वो नगरी है जिसमें अनाकीम रहते थे। आपको बता रहा हूं हाइब्रिड, वो जो हाइब्रिड है, जो दैंत है, मिक्स्ड ब्लड, वो दैंत रहते थे। मैंने बहुत सी पुस्तकों का अध्ययन किया यरीहो के विषय में। यरीहो की आर्कियोलॉजी जो इसराइल में चल रही है, जब उसकी फाउंडेशन को डिग किया उन्होंने तो बड़े बड़े स्टोन्स हैं जिनको बड़े बड़े दैंतों ने वहां पे रखा है। उनके एच बहुत स्मूथली कट किए गए हैं, जो आज भी टेक्नोलॉजी नहीं है। और उसकी फाउंडेशन के अंदर बच्चों के फीटस हैं, अजन्मे बच्चों के फीटस, जो विचक्राफ्ट के लिए, जादूगरी के लिए, रिचुअल्स के लिए, शैतानी रिचुअल्स के लिए वो नफालीम यूज किया करते थे। और वचन में लिखा है जेरिको वॉज शट फ्रॉम विद इन एंड विदाउट। कागार हिब्रू वर्ड है जो दो बार आया है, अंदर से भी बंद और बाहर से भी बंद, और बीच में दानवों की दुनिया है। यहोवा इसराइल को भेजता है यहोशू की लीडरशिप में कि इस देश पे कब्जा किया जाए। आपको मालूम यहोवा ने यहोशू और यहोशू के संग इसराइली योद्धाओं को, उस हाइब्रिड जनरेशन को, दैंतों को, गिबरीम को, जिन्हें लैटिन में जिगांटिस कहा गया जेनेसिस 6 में, उन नफलीमों को, नफाल हिब्रू वर्ड है, दैंतों को मारने के मिशन पे भेजा था। और यहोशू के शूरवीर उन दैंतों को तलाश तलाश के मारते रहे, और जो कुछ बचे वो राजा दाऊद ने मारे, राजा दाऊद और उसके शूरवीरों ने, 500 वो लोग जो बियाबान में जब राजा दाऊद गया, वो लोग वचन में लिखा है जो नशेड़ी थे, कर्जे के नीचे थे, जो बेकार थे, जो लोग कोई कामकाज नहीं था, कोई स्किल नहीं था उनके पास, वो दाऊद के संग विल्डनेस में रहे। दाऊद ने उन्हें योद्धे बना दिया। ये वो योद्धे हैं जो नफलीमों को, शूरवीरों को मारते हैं। और मैंने आपको बताया था पिछले मैसेज में कि कैसे बहुत प्रॉब्लम हो रही है इंटरनेट की। हालेलुया। तो मैं आपको, जहां मुझे इंटरनेट कनेक्शन मिल रहा है
वहीं बैठ के इस मैसेज को कंटिन्यू करूंगा, कृपया माफ कीजिएगा राइट लोकेशन अगर ना दिखे आपको। हालेलुया। तो जरियो के अंदर बहुत से राज थे, वो बड़ी बड़ी दीवारों को यहोवा परमेश्वर ने कैसे गिराया, परमेश्वर के लोगों ने जयकार किया, सात चक्कर लगाए सातवें दिन, और जब जोर से जय घोष किया यहोवा के नाम का, द वॉल्स ऑफ जेरिको केम टम्बलिंग डाउन, वो दीवारें यहोवा परमेश्वर के रू ने गिरा दी। हालेलुया। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, इससे पहले की दीवारें गिरी, यरीहो के अंदर जब इसराइली लोगों ने जाना है, उससे पहले यहोशू की किताब उसके दो बाब से पढ़ता हूं। नून के बेटे यहोशू ने दो लोगों को जासूसी करने के लिए भेजा और खास तौर पे कहा कि जाके यरीहो को देखो। यरीहो एक बहुत खतरनाक सिटी है जिसमें बड़े बड़े दैंत रहते हैं और एंट्रेंस नहीं है, दीवारें बहुत बुलंद हैं और मजबूत हैं। तो वहां पे एक वेश्या रहती है और यहां पे लिखा है, चुनांचे वो रवाना हुए और कस्बी के घर में, कस्बी उर्दू का वर्ड है कस्बी, लेकिन हिंदी का शब्द है वेश्या और इंग्लिश का वर्ड है प्रोस्टिट्यूट। परमेश्वर अपने कलाम में किसी के जीवन पे पर्दा नहीं डालता, परमेश्वर किसी के जीवन को खूबसूरत बना के पेश नहीं करता, परमेश्वर सत्य बताता है। परमेश्वर का आत्मा जब वचन लिखाता है तो बिल्कुल सत्य बताता है कि वो वेश्या है, कस्बी के घर में गए जिसका नाम राहब था और वह वहीं सोए। उसके घर में गए और यरीहो के बादशाह को खबर मिली, देख रात आज की रात बनी इसराइल से चंद आदमी इस मुल्क की जसूसी करने को यहां आए हैं। राजा को खबर मिल गई कि हमारे देश की जसूसी करने के लिए लोग आए हैं और राहब वेश्या के घर में है। पुरुषों का वेश्याओं के घर में आना जाना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन ये पुरुष यहूदी थे, ये पुरुष यरीहो निवासी नहीं थे, इसलिए लोगों ने इनको देखा होगा। तो लोगों ने राजा तक खबर दी होगी। तो हम पढ़ते हैं वचन में, यरीहो के बादशाह ने राहब को कहला भेजा, उन लोगों को जो तेरे पास आए हैं, तेरे घर में दाखिल हुए हैं, निकाल ला, इसलिए वो सारे इस मुल्क की जसूसी, इसलिए कि वो इस मुल्क सारे मुल्क की जसूसी करने आए हैं। तब उस औरत ने उन मर्दों को लेकर उनको छिपा दिया और यूं कह दिया, वो मर्द मेरे पास आए तो थे पर मुझे मालूम ना हुआ कि वो कहां के थे। और फाटक बंद होने के वक्त करीब जब अंधेरा हो गया, वो मर्द चल दिए और मैं नहीं जानती वो कहां गए, सो जल्द उनका पीछा करो क्योंकि तुम जरूर उनको घेर लोगे। इस औरत ने, राहाब ने झूठ बोला, ये जो दो खुदा के बंदे आए, इसने इनको अपने घर में छिपा लिया। क्या लिखा है यहां पे? और लेकिन उसने उनको छत पर चढ़ाकर सन की लकड़ियों के नीचे जो छत पर तरतीब से धरी थी छिपा दिया, सन की लकड़ियों के नीचे छिपा दिया और उसने झूठ बोला। खुदावंत को झूठ बोलना पसंद नहीं है। गॉड हेट्स लाइज, गॉड डज हेट लाइज। लेकिन मिस्र में भी यहोवा ने झूठ को पसंद किया, जब मिस्री दाइयों ने बोला यहूदी मेल बच्चों को बचाने के लिए, और रहाब के झूठ को भी यहोवा ने पसंद किया। यहोवा ने एक प्रोस्टिट्यूट को इस्तेमाल किया। अगर ये वेश्या उन्हें पकड़वा देती तो इज़राइल कभी भी यरीहो में प्रवेश न कर पाता, लेकिन इस वेश्या को यहोवा ने इस्तेमाल किया। हालेलुया। परमेश्वर किसी को भी इस्तेमाल कर सकता है। जो लोग सेल्फ राइचियस होते हैं, अपने आप को बड़ा धर्मी और पवित्र समझते हैं, अपनी सेल्फ राइचियसनेस से अपने आप को देखते हैं, वो बर्दाश्त नहीं कर पाए होंगे कि परमेश्वर एक वेश्या को इस्तेमाल करता है। और सुनिए ध्यान से, परमेश्वर ना केवल वेश्या को इस्तेमाल करता है। मत्ती रचित सुसमाचार पहला अध्याय पढ़िए, दुनिया के मुक्तिदाता हमारे स्वामी यीशु मसीह की वंशावली, यीशु मसीह के पूरे खानदान का वेरवा आदम से लेके, एक ही ऐसा पुरुष है दुनिया की हिस्ट्री में जिसकी जीनियोलॉजी है, जिसकी वंशावली है आदम से लेके यीशु तक। एक एक व्यक्ति का, एक एक दादा परदादा पड़ पड़दादा पड़ पड़दादा पड़ पड़दादा पड़ पड़दादा पड़ पड़दादा सबके नाम है।
हालांकि यहूदी लोगों की जीनियोलॉजी में, वंशावली में औरतों के नाम नहीं होते थे, लेकिन रहाब उन चंद औरतों में से है जिसका नाम यीशु मसीह की वंशावली में है। वो यीशु मसीह की पढ़ दादी है। ना केवल परमेश्वर ने उसका झूठ ग्रहण किया, परमेश्वर ने इस स्त्री को बहुत बड़ा नाम दे दिया, रहाब। हालेलुया। और वहां से बोआज निकला, बोआज से आगे राजा दाऊद उसी वंशावली से पैदा हुआ, और राजा दाऊद की संतान है खुदावंद यीशु मसीह। जब यीशु मसीह यरीहो जा रहा है, बरतिमई भीख मांग रहा है सड़क के किनारे, वो चिल्ला के कहता है, दाऊद की संतान यीशु मुझ पे दया कर। यीशु मसीह के पांव वहीं थम जाते हैं। और ये दाऊद जो है, इसकी पढ़ दादी है वेश्या रहाब। रहाब को किसी ने प्रचार नहीं किया, रहाब को किसी ने कलाम नहीं सुनाया। आपको मालूम रहाब क्या कहती है? जब परमेश्वर ने लाल समुद्र फाड़ा मिस्र में, और परमेश्वर ने फिराउन और उसके रथों और घोड़ों को महासमुंदर में डुबो के मार दिया, जब परमेश्वर ने अपनी कौम के लिए रास्ता निकाला, जब यहोवा परमेश्वर उस अपनी हजूरी के तंबू के ऊपर जो मूसा ने बनाया, जलाल का बादल बन के उतरा, रात के समय आग का खंबा, जब एक अवधि चट्टान उड़ के इसराइल के संग संग चलती थी जो इसराइलियों को पानी पिलाती थी, और बड़ी सुबह स्वर्ग खोल के यहोवा मन्ना बरसाता था, साम 78:25 अबरीमों का खाना, स्वर्गदूतों का खाना उन्हें खिलाता था। हालेलुया। जब यहोवा परमेश्वर उनके शत्रुओं का विनाश करता था, उनके आगे आगे उसकी हजूरी का दूत चलता था और यहोवा उनके वैरियों से युद्ध लड़ता था, तो ये बड़े बड़े कामों के चर्चे पूरी दुनिया में फैलने लगे, रहाब तक भी पहुंचे। रहाब ने सुना कि कैसे उसने अमोरियों का नाश किया, कैसे उसने जब इसराइली ट्रेवल कर रहे थे लैंड में, कैसे उसने बड़े बड़े शत्रु राजाओं का विनाश कर दिया। हालेलुया। जब रहाब ने ये सुना, हालेलुया, सुनिए ये वचन, और ये लिखा है, इसका मैं आपके लिए पढ़ता हूं, 9 वचन। और उनसे यूं कहने लगी, मुझे यकीन है कि खुदावंद ने यह मुल्क तुम्हें दे दिया है। वो उनके पास जाती है, जब वो पुरुष राजा के सिपाही चले जाते हैं तो छत पे उनको जाके क्या कहती है, मुझे यकीन है खुदावंद ने यह मुल्क तुमको दे दिया, और तुम्हारा रौब हम लोगों पर छा गया है, और उस मुल्क के सब बशिंदे तुम्हारे आगे पिघल रहे हैं, दे आर मेल्टिंग, उनके दिल डर से पिघल रहे हैं, क्योंकि हमने सुन लिया है कि जब तुम मिस्र से निकले तो खुदावंद ने तुम्हारे आगे बहरे कुलजम के पानी को सुखा दिया, और तुमने अमोरियों के तीनों बादशाह सिहोन, ओग जो यर्दन के पार थे, और जिनको तुमने बिल्कुल हलाक कर डाला, और खुदावंद ने क्या क्या बड़े बड़े काम किए, ये सब कुछ सुनते ही हमारे दिल पिघल गए, और तुम्हारे 22 फिर किसी शख्स में जान बाकी ना रही, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा ही ऊपर आसमान का खुदा है। कौन है आसमान का खुदा? इज़राइल का खुदावंद यहोवा, वही लश्करों का जिंदा खुदावंद है। हालेलुया। ये कलाम पहुंच गया और ये कलाम इस औरत के दिल में भी छा गया। हालेलुया। आपको मालूम, हालेलुया, आपको मालूम यरीहो जो नगर है इसके ऊपर श्राप था। अगर आप पढ़ेंगे यहोशू 6:26, जब यरीहो की दीवारें गिर गई और इस देश को, उन अनाकीमों को मारा इसराइलियों ने और इस शहर पे कब्जा किया, तो यहोशू ने श्राप प्रनाउंस किया। यहोशू ने कहा, जो इस शहर को दोबारा बसाएगा, जब वो उसकी नींव डालेगा उसका पहलौठा मर जाएगा, जब इसका फाटक लगाएगा उसका दूसरा पुत्र मरेगा। और पहला राजा 16 अध्याय का 34-35-36 वचन पढ़िएगा, फर्स्ट किंग्स चैप्टर नंबर 16:34-36, पहला राजा 16 का 34-35-36। एक राजा जब बनाने लगा ना इस नगरी को दोबारा, उसने परमेश्वर के कलाम का भय नहीं माना, उस भविष्यवाणी से डरा नहीं जो परमेश्वर के सच्चे नबी यहोशू ने की, उसका पहलौठा मर गया। जब उसने फाटक लगाया उसका दूसरा पुत्र भी मर गया। आपको मालूम कितनी बड़ी जजमेंट है पहलौठे का मरना? पहलौठा याजक होता है,
पहलौठे पुत्र को यहोवा अपने लिए अलग करता है प्रीस्टली सेवा के लिए। प्रभु ने कहा पहलौठा मरेगा, याजक की सेवकाई करने वाले का विनाश हो जाएगा, अर्थात जिस घर पे ये श्राप आएगा उस घर में परमेश्वर के लिए आराधना स्तुति प्रार्थना उठ नहीं पाएगी ऊपर, क्योंकि उस घर का जो याजक पहलौठा बेटा वो श्राप के कारण मर जाएगा। इस औरत ने जो अन्य जाति की है ये प्रभु का अंगीकार करती है, प्रभु को स्वीकार करती है, इसे किसी ने वचन नहीं बताया, हालेलुया, इसके पास किसी ने प्रचार नहीं किया, इसके पास मूसा की पहली पांच पुस्तकें नहीं है, इसके पास कोई कलाम नहीं है, फिर भी ये क्या करती है, हालेलुया, क्या करती है, परमेश्वर यहोवा पे तवक्कल करती है, विश्वास करती है और अपना जीवन उसे समर्पित करती है। तो परमेश्वर के ये जो दास यसूस के हैं ये क्या कहते हैं, वो कहते हैं एक लाल रंग का धागा अपने घर की छत से बांध देना, स्कारलेट थ्रेड, एक लाल रंग का धागा, ये यीशु मसीह के खून की प्रतिज्ञा का चिन्ह है। आपको मालूम है लोग अपने हाथों पे लाल रंग का धागा बांधते हैं, ब्लड कवनेंट को दिखाता है वो, खून की बाचा को। उन्होंने कहा लाल रंग का धागा बांधना अपने घर से, जब यहोवा इस नगर को तबाह करेगा, जब यहोवा की हजूरी भयंकर हजूरी उतरेगी, दानवों का नाश करेगा यहोवा, तेरे लाल रंग के धागे को यहोवा स्मरण करेगा। आपको मालूम जब यहोशू ने तलवार के घात उतार दिया उस नगरी को, तब यहोशू और उसके पुरुषों ने उस स्त्री को स्मरण किया, रहाब को, और उसको कोई नुकसान नहीं हुआ, रहाब और उसके घराने को, जो औरत लोगों की दृष्टि में वेश्या थी, जिसका चरित्र ठीक नहीं था, उस औरत को यहोवा ने अपनी शरण में ले लिया। यहोवा के काम अद्भुत हैं। धर्म के ठेकेदार कई बार यहोवा के अद्भुत कामों को समझ नहीं पाते। आपको मालूम रहाब रैप्चर का प्रतीक है, जैसे रहाब को स्नैच करके निकाल लिया ना जब तबाही आई यरीहो में, वैसे यहोवा स्नैच करके हमें निकाल के ले जाएगा जब इस पृथ्वी के ऊपर तबाही आएगी। ये देखिए कितनी धन्य वेश्या है। इसराइल की हर औरत आपको मालूम क्या बनना चाहती थी या चाहती है, मसीहा की मां, हर औरत चाहती, क्योंकि यहोवा ने उत्पत्ति 3:15 में प्रतिज्ञा की है, उत्पत्ति 3:15 में, कि तेरा बीज शैतान के बीज के सर को कुचलेगा। हर औरत का ख्वाब है कि मेरी कोख से मसीहा पैदा हो। लेकिन ये वेश्या अन्य जाति की, यरीहो में रहने वाली, श्रापित देश में रहने वाली वेश्या यहोवा के नाम पे भरोसा करती है, यहोवा के जासूसों को छिपाती है, यहोवा परमेश्वर की हजूरी में आती है, यहोवा परमेश्वर को ग्रहण करती है, उसके भय से इसका हृदय भर जाता है, यहोवा परमेश्वर इसे मसीहा की बड़ी माओं में से एक मां बनाता है, यीशु मसीह की पड़ पड़ दादी बनती है ये औरत। हालेलुया। रहाब, बोआज, दाऊद, दाऊद का पुत्र प्रभु यीशु नासरी, हालेलुया, हालेलुया। यह परमेश्वर से, परमेश्वर पे विश्वास करती है और यहोवा परमेश्वर से प्रेम करती है। बहुत सारे बाइबल के विद्वानों का मानना है कि इस औरत ने, वो जो दोस्त जासूस आए थे उनमें से एक से शादी की इसने। तो रहाब कलीसिया का चिन्ह है भाई और बहनों, जैसे रहाब को निकाल लिया वैसे आपको और मुझे परमेश्वर इस पृथ्वी पे यकूब की पीड़ाओं के 7 साल से पहले निकाल लेगा। झूठी शिक्षा में मत गिरना कि कलीसिया सताओं में से गुजरेगी, ये झूठी शिक्षा है। परमेश्वर पहले निकाल लेगा हमें, क्योंकि वचन में लिखा है गॉड हैज नॉट अपॉइंटेड अस अनटू रॉथ, परमेश्वर ने अपने कोप का भाजन बनने के लिए हमें नहीं बुलाया, परमेश्वर हमें निकाल लेगा। जिनके घरों पे लाल धागा यीशु मसीह के खून का लगा है, आपके अंदर है यीशु मसीह के खून का लाल धागा, जैसे लोग जनेऊ पहनते हैं वैसे लाल रंग का यीशु मसीह के खून का जनेऊ है आपके अंदर, आपके घर के अंदर लगा हुआ लाल रंग का धागा, आपकी घर की चौखट पे लगा है मेमने का लहू, उस लहू को देखेंगे स्वर्गदूत और उन लोगों को इस दुनिया में से निकाल के ले जाएंगे जब भयंकर क्रोध पृथ्वी पे परमेश्वर का आएगा। रहाब अद्भुत औरत, मैं अवश्य इससे मिलना चाहूंगा स्वर्ग में जाके, देखूंगा इसको कहां से कहां ले गया यहोवा इसे, आदम से मिलूंगा जिसकी नेवल नहीं है, जिसका कोई शारीरिक पिता नहीं, नूह से जिसने किश्ती बनाई, हनोक से जो उड़ गया,
एलिया से, अलीशा से, राजा दाऊद से, यशाया से, जिर्मिया से, रोने वाले नबी से, हालेलुया, पतरस से, पौलुस से, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से, और अपने स्वामी यीशु मसीह के चरणों से लिपट के। भाई और बहनों, उसके लहू का स्कारलेट धागा आपकी आशा है। केवल और केवल यीशु मसीह का खून आपको और मुझे बचा सकता है। उसके खून के साए के नीचे लिपटे रहिए अंतिम दिनों में। परमेश्वर आप सबको बरकत दे। सबको जय यीशु मसीह की।